तोड़ दिया भाई, वाह। स्वागत है आपसे हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छे हो गए भाई। आज की वीडियो में, आज की छोड़ो, पहला पुरानी वीडियो के बारे में बात करते हैं। पुरानी वीडियो बताओ मेरे तक कैसी लगी। चलो अच्छी लगी होगी। और गाड़ी का ट्रैक्टर कंपेयर करके देखा था पिछली वीडियो में, तो वो वीडियो अपनी ठीक रही। और आज एक और नई वीडियो बनाने लग रहे। आज की वीडियो में ट्रैक्टर ने और गाड़ी ने कच्चे, जो कि कच्चा स्लेप हुआ और अपना कच्चा सरफेस कह लो, कुछ भी कह लो, तो वहां पर चढ़ा कर देखेंगे गाड़ी ने भी, ट्रैक्टर ने भी। और हाँ, स्वराज